إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة والذين كفروا بآياتنا أولئك أصحاب المشأمة والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة تمام تعریفیں اللہ رب العالمین ہی کے لیے ہیں اور بے شمار درود و سلام نازل ہوں اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ پر اور آپ کے آل و اصحاب پر اور آپ کے متبعین پر. خطبہ مسنونہ کے بعد قرآن مجید کی ایک سورت میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہے. اس سورت کا نام سورۃ البلد ہے. یہ مکی سورت ہے. اس میں 20 آیات ہیں. اس سورت کی روشنی میں چند باتیں آپ کے سامنے عرض کرنی ہیں انشاءاللہ. قرآن مجید از اول تا آخر اللہ تعالیٰ کا کلام ہے جس میں کوئی شک و شبہ کی گنجائش نہیں ہے. قرآن مجید اللہ رب العالمین نے ہم سب کی ہدایت کے لیے نازل فرمایا ہے. قرآن مجید دستور حیات ہے, زندگی گزارنے کا ایک ضابطہ حیات ہے. قرآن مجید کے نزول کا مقصد بھی یہی ہے کہ انسان انسانوں کی طرح زندگی گزارے اور اللہ اور اس کے رسول کی فرما برداری کرتے ہوئے دنیا میں رہیں. قرآن مجید کے نزول کے جو مقاصد ہیں ہم ان پر غور کریں تو معلوم یہ ہوگا کہ ہماری اپنی نجی زندگیاں, ہماری اجتماعی زندگیاں مقاصد نزول قرآن مجید سے بہت دور ہیں اور ہم ان مقاصد کی طرف متوجہ نہیں ہیں جو قرآن مجید کے نزول کے مقاصد ہیں. ہم نے قرآن مجید کو صرف برکت کی کتاب سمجھا ہے اور حصول برکت کے لیے ہی قرآن مجید کو ہم اپنے گھروں میں, اپنی دکانوں پر, اپنے دفاتر میں رکھتے ہیں. کسی کی موت واقع ہوتی ہے تو ہم ایصال ثواب کے لیے قرآن مجید کا استعمال کرتے ہیں, تعویذ گنڈوں کے لیے قرآن مجید کا استعمال کرتے ہیں. تو قرآن مجید کے نزول کے جو حقیقی مقاصد ہیں ان سے ہم بہت دور ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا, سنا بھی ہوگا, ہمارے معاشرے میں مساجد میں بعض صورتوں کا ورد ہوتا ہے.
بعض صورتوں کا ختم ہوتا ہے کہ ختم سورہ یاسین ہو رہا ہے، سورہ واقعہ کا ختم ہو رہا ہے، فلاں سورہ کا ختم ہو رہا ہے، یہ ایک عام رواج ہے ہمارے معاشرے میں۔ جب کوئی وبا، کوئی مصیبت، کوئی پریشانی، کوئی دقت لاحق ہوتی ہے تو ہمارا یہ عمل ہوتا ہے عام طور پر۔ حالانکہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ میں ہم غور و فکر کریں، اس کا مطالعہ کریں، اس کو پڑھیں تو معلوم یہ ہوگا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایسے موقعوں پر جب کوئی مصیبت آتی تھی، پریشانی آتی تھی، مصائب گھیر لیتے تھے تو اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع فرماتے تھے، نماز پڑھتے تھے، اللہ سے دعائیں کرتے تھے۔ کہیں بھی کسی صورت کا ختم یا اس کے لیے مجلسیں نہیں لگاتے تھے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری سیرت طیبہ میں ایسا کوئی واقعہ نہیں ملے گا کہ آپ نے کسی ایسے موقع پر کہ جہاد ہے، کفار کا غلبہ ہو رہا ہے، کفار کی طرف سے شدید مزاحمت کا سامنا ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو بٹھا دیا ہو کہ سورہ یاسین پڑھو، سورہ واقعہ پڑھو، فلا سورت پڑھو۔ اور اگر دیکھا جائے حقیقت میں ہمارے یہاں سینکڑوں مرتبہ سورہ یاسین پڑھ لی جاتی ہے، ہمارے گھروں میں ہماری خواتین روزانہ سورہ یاسین پڑھتی ہیں۔ ایک پنج سورے کے نام سے کتاب آتی ہے جس میں پانچ سورتیں ہوتی ہیں، ہر گھر میں تقریباً وہ پنج سورہ ہوتا ہے۔ اور قرآن مجید جتنا تلاوت کریں یا نہ کریں لیکن پنج سورہ فجر کی نماز کے بعد جو خواتین نماز پڑھتی ہیں اور دین سے جن کا کچھ نہ کچھ لگاؤ ہے وہ پنج سورہ ضرور پڑھیں گی، یعنی پانچ سورتیں جو اس میں ہوتی ہیں، اس میں سورہ یاسین بھی ہے اور کچھ دوسری سورتیں ہوتی ہیں۔ تو یہ ایک رواج ہے ہمارے معاشرے میں کہ اس طرح سے یہ سلسلہ جاری و ساری ہے۔ ایک اور کتاب بھی آج کل آ رہی ہے منزل کے نام سے، اس کا بھی سلسلہ گھروں میں چل رہا ہے اور ہماری خواتین منزل روزانہ پڑھتی ہیں۔ حالانکہ ہونا یہ چاہیے کہ روزانہ قرآن مجید کی تلاوت ہو ترتیب کے ساتھ، آپ کو کسی خاص سورت کی، کچھ خاص آیات کا ترجمہ یا تفسیر پڑھنی ہے تو پڑھیں، ضرور مطالعہ کریں، لیکن قرآن مجید کو ترتیب کے ساتھ پڑھنا یہ ہے مسنون طریقہ، یہ ہے صحابہ کرام کا طریقہ، یہ ہے سلف صالحین کا طریقہ کہ وہ اپنے گھروں میں، اپنی مساجد میں قرآن مجید کی تلاوت کرتے تھے، قرآن مجید کی تفسیر کا دور ہوتا تھا، قرآن مجید کو کے افہام و تفہیم کے لیے مجالس ہوتی تھی اور ان مجالس کی فضیلت بھی ہے جہاں درس قرآن ہوتا ہے، جہاں قرآن مجید سمجھا اور سمجھایا جاتا ہے، ایسی مجالس ہو تو کیا کہنے۔ لیکن آج ہماری اکثر مسجدیں درس قرآن مجید سے خالی ہیں اور وہاں کچھ دوسری کتابوں کا ورد ہوتا ہے، کچھ دوسری کتابیں پڑھی جاتی ہیں۔ تو میرے بھائیوں، قرآن مجید کے جو اصل مقاصد ہیں نزول کے، ہمیں اس کی طرف متوجہ ہونا چاہیے۔ اب سورہ یاسین کا میں نے ذکر کیا کہ ہزاروں مرتبہ نہیں، بے شمار مرتبہ سورہ یاسین لوگ پڑھ لیتے ہیں، لیکن سورہ یاسین میں لکھا کیا ہے، سورہ یاسین کی دعوت کیا ہے، سورہ یاسین ہمیں تعلیم کیا دیتی ہے، یہ معلوم نہیں ہے۔ اکثر لوگ اس سے نابلد ہوتے ہیں کہ ان صورتوں میں جن کا ورد ہو رہا ہے، جن کا ختم ہو رہا ہے، ان صورتوں میں لکھا کیا ہے، ان میں دعوت کیا دی گئی ہے، ان میں پیغام کیا دیا گیا ہے، ان میں زندگی گزارنے کے کیا طور طریقے بیان کیے گئے ہیں، اس سے ہم لوگ اکثر ناواقف ہوتے ہیں۔ تو ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم قرآن مجید میں غور کریں، تدبر کریں، فکر کریں اور اس کا مفہوم، اس کے معانی اور اس کی تفسیر کو جاننے کی کوشش کریں۔ اللہ تعالی ہم سب کو اس کی توفیق عطا فرمائے۔ یہ سورہ بلد جو پارہ ام کے اندر ہے، آخری پارے میں ہے، آپ میں سے کچھ لوگوں کو یقیناً یاد ہوگی، اس میں اللہ رب العالمین نے مکہ مکرمہ کی قسم کھائی ہے، لا اقسم بہذا البلد، میں اس شہر کی قسم کھاتا ہوں، یعنی مکہ مکرمہ کی، وانت حل بہذا البلد، اور اس شہر کی جس میں آپ کے لیے ہتھیار اٹھانا حلال کیا گیا ہے۔ یہاں مفسرین نے لکھا ہے کہ اس سے مراد فتح مکہ ہے۔ یوں تو مکے میں ہتھیاروں کا استعمال اور ہتھیاروں کو اٹھانا ممنوع ہے کیونکہ وہ بلد الامین ہے، البلد الامین ہے مکہ مکرمہ، امن کا شہر ہے جہاں
जानवरों के लिए भी इजाज़त नहीं है कि जानवरों को भी मारा जाए, जहाँ के पेड़ पौधों को भी काटा जाए, इसकी इजाज़त नहीं है। इतना अमन अमान वाला शहर है, लेकिन अहले मक्का ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी को तंग कर दिया था। आप पर परेशानियों के पहाड़ तोड़े गए, बे इंतहा सताया और आपको परेशान किया गया। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ख़ास मौके पर अपनी मुदाफियत के लिए, अपने डिफेंस के लिए मक्के में हथियार उठाने की आपको इजाज़त दी। इसी का जिक्र इस आयत में किया गया है, वअन तहिल्लुम बिहादल बलद ववालिदिम वमा वलद, और कसम है बाप की और औलाद की। यहाँ मुराद आदम अलैहिस्सलाम भी हो सकते हैं और ये औलाद आदम। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन कुरान मजीद में जा बजा अपनी मखलूकात की कसम खाता है। उसी के साथ अल्लाह ताला ने फरमाया, लकद खलकनल इंसान फी कबद, बड़ी अहम आयत है इस सूरत की। लकद खलकनल इंसान फी कबद, हमने इंसान की पैदाइश बड़ी मुशक्क़त में की है। इंसान की पैदाइश और मुशक्क़त, इस पर हम गौर करें, तवज्जो दें और तदब्बुर करें तो बहुत सारी चीज़ें हमारे सामने आएंगी। इंसान की तख्लीक, जब से माँ के पेट में नुतफा कायम होता है पैदाइश तक बहुत सारे मसाइल रहते हैं, बहुत सारी परेशानियाँ खातून उठाती है और उसकी ज़िंदगी ज़ेर व ज़बर रहती है, ऊपर और नीचे होती रहती है, बहुत से ख़तरात लाहिक होते हैं। लोग इलाज व मुआलजा भी करते हैं, दुआएं भी करते हैं, अल्लाह खैर व आफियत से फारिग कर दे, अल्लाह खैरियत से निमटा दे। उसी के साथ जब इंसान माँ के पेट से बाहर आता है, पैदा होता है, तो इंसान गोश्त का लोथड़ा होता है, रूह उसके अंदर होती है, हाथ पैर होते हैं, आंखें और कान होते हैं, मुंह होता है, पूरा इंसान होता है, लेकिन वो चल नहीं सकता, वो हाथ से कोई चीज़ पकड़ नहीं सकता, वो मुंह से बोल नहीं सकता, वो आंखों से देखता तो है लेकिन क्या देखता है वही जानता। तो इतना मजबूर है इंसान, इतना मजबूर है। हम बहुत अकड़ के दुनिया में रहते हैं, ताकत का बड़ा गुरूर हम में होता है और अपनी अफरादी कुव्वत का भी गुरूर होता है, लेकिन हम अपनी हकीकत पर गौर करें तो क्या हैसियत है हमारी, क्या हैसियत है हमारी। रूह जिस्म के अंदर है, जिंदगी है, लेकिन कुछ भी करने के लायक नहीं है। अगर कोई देखभाल करने वाला ना हो तो इंसान कैसे जिंदा रह सकता है। अल्लाह रब्बुल आलमीन का ये निज़ाम है और उसका फ़ज़ल व करम है, उसकी बेपनाह इनायात हैं कि उसने जब माँ के पेट में था तब भी उसकी खुराक का इंतज़ाम किया, माँ के पेट से बाहर आया तो माँ की छातियों में उसकी खुराक का इंतज़ाम कर दिया। माँ देखभाल करती है और कितनी मुशक्क़तें माँ उठाती है अपनी औलाद के लिए, हम इसका तसव्वुर मर्द लोग नहीं कर सकते, मर्द उसका तसव्वुर नहीं कर सकते हकीकत में। इसीलिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बाप से ज़्यादा माँ का मकाम रखा है, बाप से ज़्यादा माँ को दर्जा दिया है। एक रुपया अगर है तो 75 पैसे माँ के हैं, 25 बाप के हैं। तो माँ का बहुत बड़ा मकाम है, क्यों कि उसने बेपनाह मुशक्क़तें उठाई हैं। 9 महीने तक पेट में रखा, उसके बाद फिर परवरिश का मरहला आता है, बच्चा बीमार है, परेशानियां हैं, दिक्कतें हैं, रात को सो नहीं रहा है, माँ भी बेदार है, वो भी जाग रही है। कितनी नींदें हमारी माओ ने हमारे लिए कुर्बान की होंगी। लेकिन मेरे भाइयों, जिनके पास आज भी माँ की दौलत मौजूद है, उन्हें उस दौलत और उस नेमत की कदर करनी चाहिए और अपनी माँ की हर तरह की खिदमत अंजाम देनी चाहिए। यही सआदतमंदी है और यही खुशकिस्मती है। बड़े बदनसीब हैं वो लोग जिनकी माँ मौजूद हो और वो माँ की खिदमत ना करें, वो माँ की देखभाल ना करें, वो माँ का साथ ना दें, माँ को बिल्कुल बिल्कुल घर से इस तरह से लातअल्लुक कर दें कि जैसे उसकी कोई हैसियत ही नहीं है। तो इसलिए मेरे भाइयों, माँ का बड़ा मकाम है। तो अल्लाह फरमाता है, लकद खलकनल इंसान फी कबद, हमने इंसान को बड़ी मुशक्क़तों में पैदा किया।
इंसान को अपनी हकीकत को अपने सामने रखना चाहिए। और उसके बाद फरमाया अयहसबु अल्लन यक़दिर अलैहि अहद, अयहसबु अल्लन यक़दिर अलैहि अहद, क्या इंसान ये गुमान करता है, क्या गुमान करता है कि ये किसी के बस में ही नहीं है, यानी हम बिल्कुल आज़ाद हैं, हम पर किसी का कोई कंट्रोल ही नहीं है। क्या इंसान ये गुमान करता है कि इस पर किसी का बस नहीं चलता? मेरे भाइयों, हम पर अल्लाह का कंट्रोल है, अल्लाह के निज़ाम का कंट्रोल है, अल्लाह की आयत करदा तकदीर का कंट्रोल है, अल्लाह रब्बुल आलमीन के कदीर होने का कंट्रोल है। तो हम अल्लाह के कंट्रोल में हैं, आज़ाद नहीं हैं। हम ये समझें कि हमसे कोई पूछने वाला नहीं है। और इंसान अपनी इंसानी ज़िंदगी में भी देख ले कि वो कितने लोगों की मातहती में ज़िंदगी गुजारता है। औलाद है तो बाप, और अगर छोटा है तब भी बाप है। कहीं मुलाजिम है तो अपने बॉस के कंट्रोल में है, कहीं दुकान पर है मुलाजमत करता है तो वहाँ भी कंट्रोल में है। तो इंसान पूरी ज़िंदगी किसी न किसी एतबार से किसी के बस में होता है, इंसान आज़ाद नहीं है। तो हमें अपने आप को बेमुहार बेलगाम नहीं समझना चाहिए, लेकिन हमारी जिंदगियों से पता चलता है, ज़िंदगी के आमाल से पता चलता है कि हमने अपने को बेलगाम समझ लिया है, और ये समझ लिया है कि हम पर किसी का कंट्रोल ही नहीं है, हम किसी के बस में नहीं हैं। उसके बाद अल्लाह ताला फरमाता है यकूलु अहलकतु मालल लुबदा, यकूलु अहलकतु मालल लुबदा, और ये कहता फिरता है कि मैंने बड़ा माल खर्च कर दिया, अपने माल के खर्च का चर्चा करता रहता है, मैंने बड़ा माल खर्च कर दिया है, बड़ा माल बर्बाद कर दिया है, माल की दुहाई देता है, मियाँ मैंने फला जगह इतना पैसा लगा दिया है, मैंने बच्चों की शादियों में इतना खर्च किया है, कोई कर सकता है? देखा नहीं आपने कितना शानदार इंतज़ाम था, कितने किस्म के खाने थे, और मैंने फला की मदद की, मैंने फला मस्जिद बनवा दी, फला मदरसा बनवा दिया, फला मौलवी को पैसे दे दिए, फला को का तआवुन कर दिया। गाता फिरता है आदमी यकूल अहलकतु मालल लुबदा, दुहाई देता है, सारे माशरे को बताता फिरता है कि मैंने ये खर्च किया, मैंने ये खर्च किया। ये सूरत हाल नज़र आती है हमारे माशरे में कि नहीं है? ऐसे लोग मौजूद हैं, तौबा करें अल्लाह से, इस्तग़फ़ार करें, माफ़ी मांगे अल्लाह से, और इस तरह की बात ना करें। कोई भी शख्स इस तरह की बात ना करे। अल्लाह फरमाता है अयहसबु अल्लम यरहु अहद, क्या ये समझता है कि किसी ने उसे देखा ही नहीं है? अल्लाह अकबर। ये जो गाता फिर रहा है, अपने माल को उड़ाता फिर रहा है, दौलत को खर्च कर रहा है गलत जगहों पर, गलत जगहों पर भी आदमी बहुत पैसा खर्च करता है, फजूल खर्चियों में खर्च करता है, रोकने टोकने वालों की भी परवाह नहीं करता है, यहाँ जाओ बैठो अपने घर, आए बड़े नसीहत करने वाले, आज है मेरे पास तो खर्च कर रहा हूँ, जिस पे नहीं है वो नहीं करता, बड़े बड़े बोल आदमी बोलता है। तो अल्लाह फरमाता है क्या ये समझ रहा है कि कोई इसे देख नहीं रहा है? नहीं, अल्लाह देख रहा है, हम में से हर शख्स अल्लाह की निगरानी में है, अल्लाह के इल्म में है, और अल्लाह देख रहा है। उसके बाद अल्लाह ताला फरमाता है, इंसान को उसकी हकीकत की तरफ मुतवज्जे करता है अलम नजअल लहु आइनैन, क्या हमने तुमको दो आंखें नहीं दी, तुम्हें आंखें दी हैं देखने के लिए, एक तो इस जाहिरी देखना, मैं आपको देख रहा हूं आप मुझे देख रहे, और एक हकीकी देखना यह है कि आदमी हक को देखे, बातिल का इनकार करे, सच्चाई को देखे आदमी, सदाकत को देखे, हकीकत को देखे। अलम नजअल लहु आइनैन, क्या हमने तुमको दो आंखें नहीं दी हैं? और उसी के साथ अल्लाह ताला फरमाता है वलिसानम वशफतैन, वलिसानम वशफतैन, क्या हमने तुमको जबान और दो होंठ नहीं दिए हैं? ये जबान और ये दो होंठ इंसान के बोलने के लिए बुनियादी चीज है,
अगर जबान ना हो या होंठ ना हो तो आदमी अपना माफी ज़मीर अदा कर सकता है? नहीं कर सकता, नहीं बोल सकता। ये नेमत है अल्लाह की, और ऐसी नेमत है कि इसका कोई बदल नहीं है दुनिया में। इसीलिए अल्लाह ताला ने एक और जगह कुरान मजीद में फरमाया, वफी अनफुसिकुम अफला तुबसिरून, तुम अपनी जात में गौर करो, तुम्हारा जो ये 5 फुट का और 6 फुट का ये जिस्म है इसके अंदर गौर करो। इसी में अल्लाह ताला ने कैसी कैसी नियमतें पैदा की हैं, नसों का जाल जिस अंदाज में अल्लाह ताला ने बिछाया है इंसान के जिस्म के अंदर, उन पर गौर कर लें। बारीक बारीक नसें जो अपना काम करती हैं, उनमें से कोई एक नस भी इधर से उधर हो जाए पूरा जिस्म मुतासिर हो जाता है, पूरा जिस्म मुतासिर होता है, आदमी चलने के लायक नहीं रहता है, कभी कभी आदमी बात करने के लायक नहीं होता है, होशो हवास में नहीं रहता है। तो ये अल्लाह ताला ने जो मशीनरी बनाई है, ये जिस्म हमें अता किया है सर से लेकर पैर तक, हम इसमें गौर करें और उसका शुक्र अदा करें, और उसका शुक्र अदा करने का तरीका है उसकी इताअत करें, उसकी फरमाबरदारी करें, उसकी नाफरमानियों से बचें, उसके खिलाफ किसी भी तरह की बगावत से बचें, उसकी दीन के, उसकी शरीयत के, उसकी किताब के, उसके नबी के खिलाफ बगावत से बचें, और अल्लाह के अहकाम के मुताबिक ज़िंदगी गुजारे, यही शुक्रगुजारी का बेहतरीन तरीका है। अल्लाह ताला फरमाता है, वलिसान व शफतैन, क्या हमने तुम्हें जबान और दो होंठ नहीं दिए हैं? वहदैना हुन्नजदैन, अल्लाह अकबर, और हमने तुम्हें दो रास्ते बता दिए, दो रास्तों की हिदायत तुम्हें दे दी है, तुम्हें सही भी बताया है और गलत भी बताया है, तुम्हें इस्लाम भी बताया है, तुम्हें कुफ्र भी बताया है, तुम्हारे सामने दोनों रास्ते हैं, अब तुम्हारा काम है। अल्लाह ताला ने इसी तरह सूरह दहर की इब्तदा में फरमाया, इन्ना खलकनल इंसाना मिन नुतफतिन अमशाजिन नबतली फजअलनाहु समीअन बसीरा इन्ना हदैनाहु सबीला इम्मा शाकिरन व इम्मा कफूरा। फरमाया, बेशक हमने इंसान को मिले जुले नुतफे से पैदा किया है, इम्तिहान के लिए पैदा किया है, और उसको सुनता हुआ और देखता हुआ बनाया है। इंसान के अंदर सुनने की ताकत दी है और देखने की ताकत दी है। इसी तरह फरमाया कि इन्ना हदैनाहु सबीला इम्मा शाकिरन व इम्मा कफूरा, और हमने उसे राह दिखाई है, रास्ता दिखाया है, अब वो शुक्रगुजार बने या नाशुकरा बने, इंसान के ऊपर है। फअल्हमहा फुजूरहा व तक्वाहा, अल्लाह ने फरमाया हमने इंसान को तकवा और परहेजगारी का इल्हाम कर दिया है, उसे समझ दे दी है कि तकवा क्या है, गैर तकवा क्या है, तौहीद क्या है, शिर्क क्या है, सुन्नत क्या है, बिदअत क्या है, हमने उसको बता दिया है, समझा दिया है, इल्हाम कर दिया है। फअल्हमहा फुजूरहा व तक्वाहा, फिस्को फुजूर क्या है और तकवा परहेजगारी क्या है, ये हमने बता दिया है। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमें आंखें दी, अल्लाह ने जबान दी, अल्लाह ने होंठ दिए, अल्लाह ने हमारी तख्लीक की अकल दी, दिमाग दिया, सारी चीज़ें दी, और उसके साथ फरमाया वहदैना हुन्नजदैन, हमने तुम्हें रास्ते भी बता दिए हैं दोनों, अभी हमारा काम है कि हम शुक्रगुजार बने या नाशुकरे बने। उसके बाद अल्लाह फरमाता है, फलकता हमल आकाबा, सो उससे न हो सका कि घाटी में दाखिल होता। हमने इतनी नेमतें इस इंसान को दी हैं, लेकिन इससे ये न हो सका कि ये घाटी में दाखिल हो जाता। यहाँ अल्लाह ताला ने अकबा लफ्ज़ इस्तेमाल किया है, जिसके माना घाटी के होते हैं, और आप जानते हैं कि घाटी दो पहाड़ों के दरमियान वो रास्ता होता है जिससे चढ़कर आदमी पहाड़ की चोटी तक पहुँचता है। मुफस्सिरीन ने इसके बहुत सारे मानी बयान किए हैं। एक माना तो ये है कि घाटी वो जगह होती है कि जब दुश्मन हमला करता है तो लोग अपने दिफा के लिए, अपने बचाव के लिए घाटी के अंदर छुप जाते हैं। तो इससे मुराद क्या है कि जब शैतान और बुरी आदतें इंसान पर हमला आवर होती हैं
ख्वाहिशात नफसानी का हमला होता है तो उससे बचाव के लिए कोशिशें करता है, उसे अल्लाह ने घाटी से ताबीर किया। शैतानी वसाविस से बचने के लिए, ख्वाहिशात नफसानी से बचने के लिए जो कोशिशें इंसान करता है, तकवा और परहेजगारी का रास्ता इख्तियार करता है, तो उसी को अल्लाह ताला ने घाटी करार दिया है। और इसी तरह आमाले सालिहा भी इससे मुराद है कि जब आदमी पहाड़ के ऊपर चढ़ता है, घाटी के रास्ते को इख्तियार करता है, तो उसमें मुशक्क़तें होती हैं, उसमें दुश्वारी होती है, पैर फिसलने का डर भी रहता है, तो पूरी होशियारी के साथ आदमी को उस सफ़र को मुकम्मल करना है। तो यहाँ आमाले सालिहा मुराद है कि जब इंसान दुनिया के माशरे में रहते हुए आमाले सालिहा की तरफ रुजू करता है तो उसके लिए दुश्वारियाँ आती हैं, उसके लिए परेशानियाँ आती हैं, उन सारी परेशानियों से, उन मुजाहिमतों से टकराते हुए जब वो आगे बढ़ता है तो वो ऐसा ही है जैसे वो किसी घाटी को पार कर रहा है। तो अल्लाह ने फरमाया कि फलक ता हमल आकबा वमा अदरा कमल आकबा, क्या तुमने समझा कि घाटी क्या है? तो मुफसरीन ने, जैसा कि मैंने अर्ज़ किया, बहुत से मानी इसके बयान किए, उसके बाद कुछ तफसील भी अल्लाह ताला ने इस सूरत में बयान कर दी है। फरमाया फक्कू रकबा, किसी गुलाम की गर्दन को आज़ाद करना, यानी वो जो घाटी है, वो जो दुश्वार तरीन रास्ता है, वो इंसानी ज़िंदगी में क्या है? आमाले सालेहा हैं, नेक आमाल हैं, और उन नेक आमाल में एक चीज़ है ग़ुलाम की गर्दन आज़ाद करना। अब ग़ुलाम तो नहीं है, मुफस्सिरीन ने बहुत सारी तफसील इस आयत की बयान की, उलमा ने लिखा है तफसीर की किताबों में कि इससे मुराद वो शख्स भी है जो बेगुनाह कैदी बना लिया गया है, उसकी गर्दन छुड़ाना वो भी मुराद है। तो आमाले सालिहा में एक बड़ा अहम मकाम है इस अमल का कि कोई शख्स साहिब इस्तेआत हो और वो किसी बेगुनाह की गर्दन कैद से आज़ाद कराए, उसके मुकदमात की पैरवी करे और उसे किसी भी तरह से बाहर लाए, कैद से छुड़ाए उसको। एक माना ये भी लिखा है उलमा ने फक्कू रकबा, कि कोई आदमी मकरूज हो गया है और किसी साहिब इस्तेआत को इल्म है कि फला मेरा भाई मकरूज है, कर्ज के बोझ तले दबा हुआ है और कोई सूरत निकलने की नहीं है, तो कर्ज से उसकी गर्दन को आज़ाद कराना, उसके कर्ज की रकम को अदा कर देना, ये भी फक्कू रकबा के अंदर आती है। ये नेक आमाल में से बेहतरीन अमल है कि हम अपने उन भाइयों की फिक्र करें जो मकरूज हैं, कर्ज के अंदर दबे हुए हैं और किसी तरह निकल नहीं पा रहे हैं। अल्लाह ने हमें इस्तेआत दी है, हमें मौका दिया है, माल मैसर किया है, तो हम उस माल के ज़रिए, चाहे वो ज़कात ही की रकम क्यों ना हो, हम उस मकरूज की गर्दन को आज़ाद कराएं कर्ज से। तो ये भी एक माना मुराद है। और उसके बाद और मज़ीद तफसील अल्लाह बयान कर फरमाता है, औ इत्आमुन फी यौमिन ज़ी मसगबा, और भूख वाले दिन लोगों को खाना खिलाना। जब लोग भूख से मरने लगें, भूख से तड़पने लगें, कोई उनकी देखभाल करने वाला ना हो, ऐसे वक्त में भूखों की देखभाल करना, भूखों तक खाना पहुंचाना, ये भी आमाले सालिहा में से एक बेहतरीन अमल है। यतीमन दा मकरबा, किसी रिश्तेदार यतीम की देखभाल करना। यतीम की देखभाल के लिए तो कुरान मजीद में बहुत सारी आयात हैं, अगर सारी आयात को इकट्ठा कर लिया जाए तो कई खुतबे उस पर हो सकते हैं। इतनी आयात हैं कुरान मजीद में यतीम की देखभाल के लिए, और हमारे नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी यतीम पैदा हुए थे। आपके वालिद का साया आपकी पैदाइश से पहले आपके सर से उठ चुका था। अल्लाह ताला ने फरमाया अलम यजिद का यतीमन फआवा, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या आप यतीम नहीं थे? हमने आपको ठिकाना दिया, हमने आपकी परवरिश का, आपकी देखभाल का इंतज़ाम किया। आप ज़रा तवज्जो तो फरमाएं, गौर फरमाएं कि किस हाल में आप दुनिया में आए थे। अलम यजिद का यतीमन फआवा, आप तो यतीम थे, हमने आपको ठिकाना दिया। तो हमारे नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने
यतीमों की देखभाल की तरफ बड़ी तवज्जो दिलाई है। उसके बाद फरमाया कि अब मिस्कीन अंदा मतरबा, और खाकसार मिस्कीन की मदद करना, मिस्कीन की देखभाल करना, मसाकीन के लिए भी कुरान मजीद में बेशुमार आयात। उसके बाद फरमाया सुम कान मिन अल्लज़ीन आमनू वतवासौ बिस्सब्र वतवासौ बिलमरहमा, फिर उन लोगों में से हो जाता है जो ईमान लाते हैं और दूसरों को सब्र की और रहम करने की वसीयत करते हैं। इस सूरत में और भी कुछ चीज़ें हैं जो बयान करने लायक हैं, वो इंशाल्लाह आगे किसी मौके से बयान करेंगे इंशाल्लाह। इसमें सब्र की तलकीन का जिक्र भी है, आपस में रहम की तलकीन का जिक्र भी है, और ऐसे लोग जो यतीम की देखभाल करते हैं, जो मिस्कीनों की देखभाल करते हैं, जो बेगुनाहों की गर्दन छुड़ाते हैं, जो मकरूस की कर्जे से गर्दन छुड़ाते हैं, उनके बारे में फरमाया गया कि यही है वो लोग जो दाहिने हाथ वाले, उलाइक असहाबुल मैमना, यही हैं वो लोग जिनके दाहिने हाथ में नामा आमाल दिया जाएगा। कुरान मजीद में सूरह वाकिया आप पढ़ें, और इसी तरह और भी सूरतें हैं जिनमें आप पढ़ेंगे कि दाहिने हाथ वालों से क्या मुराद है। दाहिने हाथ वाले, अल्लाह हम सबको दाहिने हाथ वाला बना दे, और क़यामत के दिन हमारा नामा आमाल हमारे दाहिने हाथ में हो, सीधे हाथ में हो। और जो लोग जहन्नमी और अल्लाह के अदाब में मुबतला किए जाएंगे, उनका नामा आमाल उनको उनके बाएं हाथ में दिया जाएगा। इस सूरत में उनका जिक्र भी है, वल्लज़ीन कफरू बिआयातिना हुम असहाबुल मशअमा, और जिन लोगों ने अल्लाह की आयतों का इनकार किया, अल्लाह ताला की आयतों से गफलत बरती, वो कौन हैं? असहाबुल मशअमा हैं, बाएं हाथ वाले हैं। तो अल्लाह ताला हमें इससे बचाए, हमारी हिफाजत फरमाए, और हमारा नामा आमाल हमारे सीधे हाथ में, दाहिने हाथ में अल्लाह ताला हमें अता फरमाए। तो ये बड़ी सआदत की बात होगी। अल्लाह ताला ने इस आयत के आखिर में फरमाया कि वो लोग जो बाएं हाथ वाले होंगे, उन्हें अल्लाह ताला ऐसी जहन्नम में डाल देगा जो चारों तरफ से उन्हें घेर लेगी, कहीं से भागने का रास्ता नहीं होगा। अलैहिम नारु मुसदा आखिरी आयत है सूरत की, जिसमें कहा गया है कि उन्हें घेर लेगी वो आग, कहीं से भागने का मौका नहीं मिलेगा। अल्लाह ताला हम सब की हिफाजत फरमाए, और हमें कुरान मजीद को समझने और समझाने की तौफीक अता फरमाए। अकुल कौली हादा व अस्तगफिरुल्लाह ली व लकुम व लिसाइरिल मुस्लिमीन फस्तगफिरूहु इन्नहू हुवल गफूरुर रहीम।